नमस्कार दोस्तों। अगर रात को लेटते ही खांसी बहुत भयानक रूप धारण कर लेती है, जैसे ही तकिए पे सिर रखेगा पेशेंट, वैसे ही उसको तेज खांसी होने लगती है और फिर उसको बैठना पड़ता है। अगर वो नहीं बैठेगा तो उसको इतनी तेज खांसी रहेगी कि वो सांस नहीं ले पाएगा। दूसरा, वो डीप ब्रीथ नहीं कर पाता है। गहरी सांस लेने से उसको बहुत दिक्कत होती है। गहरी सांस जैसे ही लेगा तो एकदम से फिर उसको खांसी स्टार्ट हो जाती है। तो रात को बिस्तर पे लेटते ही खांसी उठती है या गहरी सांस लेने से खांसी उठती है, होम्योपैथी में इसकी एक बहुत अच्छी मेडिसिन अवेलेबल है। इन दोनों सिम्टम के आधार पर आप क्रोटोन टिग, एक होम्योपैथिक मेडिसिन आती है, उसकी 30 पोटेंसी की 2 बूंदे सुबह और 2 बूंदे शाम को ले सकते हैं। ऐसा आप करेंगे तो चाहे आपको अस्थमा की प्रॉब्लम भी है, अगर बिस्तर पे लेटते ही खांसी बढ़ती है तो आपको ये बहुत अच्छा आराम करेगी। थैंक यू।